हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू सागर कॉलेज ऑफ साइंस। सो लास्ट क्लास रे हमें डिस्कस करूथुलु द चैप्टर लिविंग वर्ल्ड। सो लिविंग वर्ल्ड रे एपर्यंत हमें कौन डिस्कशन कर सारलुणी, द फास्ट फीचर्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स, देन वी हैव डिस्कस्ड अबाउट डाइवर्सिटी, देन डिफरेंट स्टेप्स ऑफ टैक्सोनॉमी। सो इन टुडेज क्लास वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट बाइनोमियल नोमेनक्लेचर। सो लेट्स स्टार्ट विथ बाइनोमियल नोमेनक्लेचर पार्ट। बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, तो आ माने कौन आम देखा बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, इट इज ए प्रोसेस ऑफ साइंटिफिक नेमिंग सिस्टम। सो बाय दिस नोमेनक्लेचर we will give or assign a proper and distinct name to each and every living organisms. So ye jo process ta jo binomial nomenclature jo concept ta, it was introduced by Carolus Linnaeus. That is why Carolus Linnaeus is regarded as father of binomial nomenclature. So Carolus Linnaeus, he introduced first time this process, hence his Carolus Linnaeus is regarded as father of binomial nomenclature. So Carolus Linnaeus ko jo original name ta thila Carl von Linn, ओके, तो आंकर जो स्टार्टिंग नाम था कार्ल वॉन लिन, तो सी कौन कले बाइनोमियल नोमेनक्लेचर रे इंट्रोड्यूस करी तांकर नाटा को टिके शॉर्ट कर देले, एंड दैट इज हैविंग टू नेम्स। ये हमें देखुचे कि कार्ल वॉन लिन तीन टाओ नेम थिला, ताकु से कौन कले बाइनोमियल नोमेनक्लेचर रे कार्लोस लिनायस कर देले, इट इज हैविंग टू नेम्स। ओके, एंड ये जो रूल्स बाय गाइडलाइंस बाइनोमियल नोमेनक्लेचर रे अछि, दैट गाइडलाइंस इज एग्रीड विद इंटरनेशनल कोड्स। लास्ट क्लास वी हैव डिस्कस्ड वेरियस इंटरनेशनल कोड्स लाइक द ICZN, ICBN, ICNCP, ICVN एंड ICBECN। डिफरेंट इंटरनेशनल कोड्स आर देयर फॉर नोमेनक्लेचर ऑफ डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स। ओके, तो ये जो कार्लोस लिनास कॉन्सेप्ट जो थिला, डिफरेंट रूल्स ऊपर हमें डिस्कस करिबा, व्हाट आर द रूल्स ऑफ बाइनोमियल नोमेनक्लेचर। ओके, सो लेट्स स्टार्ट, व्हाट आर डिफरेंट रूल्स। डिफरेंट रूल्स ऑफ बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, एंड द फर्स्ट रूल दैट इज each and every living organism that is assigned with two name only. Binomial means what? Bi means your two, nomial means name. So every living organism is assigned with two name. Kon kon se dita name rahibo? The first part is the genus name and the second part is the species name. So each living organism that is assigned with two names, first component kon hai jo, what is the first component? First component that is name of genus or genus name. Second component of the binomial nomenclature, that is your specific epithet, or you can say the name of species. Okay, the first component is the genus name and the second component, it is your species name. For example, here I will be citing one example for you.
दैट इज सपोज फॉर ह्यूमन बीइंग ओके द साइंटिफिक नेम ऑफ ह्यूमन बीइंग ह्यूमन बीइंग यू ऑल नो द साइंटिफिक नेम ऑफ ह्यूमन दैट इज होमो सापियंस दिस इज कॉल्ड एज योर होमो सापियंस एंड द होमो दिस इज द फर्स्ट पार्ट Homo is the first part and it is the genus name and sapiens is the second part which is your species name. This part is clear. Human being the scientific name is Homo sapiens. Homo is the first component of binomial nomenclature and it stands for the genus name whereas the species name is sapiens here. This part is clear. Okay. So next part. The second rule, rule number 2, rule number 2, what is the second rule? Rule 2 kon kahuchi? Ki jo name ame daba, scientific name, these names are Latin origin. Sita ko language ame lekhiba? In Latin language, okay? The scientific name are written in Latin language. Scientific name that is in Latin language. Theek achi? So why this is written in the Latin language? Because the Latin language is a dead language. In Latin language ta kon achi? It is a dead language. So when I say dead language means what a language that recently have used only in the spoken versions. Latin language of speaking re use only it is always used in writings. That is why called as dead language. So mane karo gute species ta different country ru ko gute country ru seta discover hela in from India, from Pakistan, from USA like that. तो सी जो स्पेसिस नोमेनक्लेचर करिबा दैट मस्ट बी इन द लैटिन लैंग्वेज सो वर्ड्स मे बी ऑफ लैटिन ओरिजिन और इट इज लैटिनाइज्ड ओके ताकु हमें लैटिन लैंग्वेज रे नोट करिबा और इफ द स्पेसिस इज ओरिजिनेटेड इन अदर कंट्री को भी कंट्री रे स्पेसिस टा डिस्कवर हो से नाटक आम कौन करवा लैटिनाइज्ड कर दबा ठीक अच्छे व्हाई बिकॉज लैटिन लैंग्वेज इज ए डेड लैंग्वेज आउ ए लैंग्वेज टा केबे चेंज होबनी एक्सेप्ट लैटिन आउ कौन से लैंग्वेज यूज करके जदि आम साइंटिफिक नोमेनक्लेचर टाक नवा से लैंग्वेज टा टाइम टू टाइम चेंज हो जाए दैट इज व्हाई द साइंटिफिक नेम इज गोइंग टू बी चेंज्ड इन फ्यूचर सो फर्स्ट डेफिनेशन से आम कौन कही इट इज यूनिफॉर्म थ्रू आउट द वर्ल्ड इट मस्ट नॉट बी चेंज्ड से आम गोटे डेड लैंग्वेज हेल्प नेलु दैट इज योर लैटिन लैंग्वेज दिस पार्ट इज क्लियर किमी लिखा आगे दिज आर रिटन इन इटालिक्स लैंग्वेज इज लैटिन बट रिटन इन इटालिक्स साइंटिफिक नेम्स आर रिटन इन इटालिक्स इटालिक अल्फाबेट रे हमें लिखिबा दिस पार्ट इज क्लियर फॉर एग्जांपल मैंगो मैंगो रो जदि लैटिन लैंग्वेज हमें नबा तले मैंगो रो साइंटिफिक नाम ना कोन हि जीवो फॉर एग्जांपल मैंगो साइंटिफिक नेम इज मैंगीफेरा इंडिका मैंगीफेरा इंडिका It is the scientific name of mango. So it is the Latin. Indica is Latin. The indica stands for the mango originated from India. Mango ro jo origin jodi ame dekhiba that is from India only. But eta ko ame lekhiba ko Latin language so name changes. That is mangifera and indica. And in this scientific name, the mangifera is the genus name, the first component. Indica is the species name or the second component. I think this is clear to everyone. Okay. So next part I am going to the third rule.
रूल नंबर थ्री सो रूल थ्री कौन कौच व्हाट इज अबाउट थर्ड रूल रूल थ्री ई जो साइंटिफिक नेम आम लिखुं दैट इज द जेनस नेम एंड द स्पेसीस नेम से किसी रूल अच्छे दैट इज रूल थ्री ओके सो जेनस नेम जेनस नेम दैट बिगिन्स विथ इनिशियल कैपिटल लेटर तर इनिशियल लेटर टा कौथरे लिखिबा आमे कैपिटल अल्फाबेट रे लिखिबा कैपिटल लेटर रे आमे लिखिबा स्पेसीस नेम टा कोन हबो स्पेसीस नेम दैट स्टार्ट्स विथ दैट बिगिन्स विथ इनिशियल स्मॉल लेटर तार जो स्टार्टिंग लेटर टा स्पेसीस रो सेटा हमें कैपिटल ले नो लिखी करी स्मॉल लेटर बा स्मॉल अल्फाबेट रे हमें लिखिबा ओके फॉर एग्जांपल टाइगर हियर आई एम साइटिंग द एग्जांपल ऑफ टाइगर फॉर यू एंड द साइंटिफिक नेम फॉर टाइगर दैट इज पंथेरा टाइग्रिस साइंटिफिक नेम इज पंथेरा टाइग्रिस एंड यू ऑल नो द फर्स्ट कंपोनेंट दैट इज पंथेरा इज द जेनस नेम एंड माय सेकंड कंपोनेंट टाइग्रिस इज माय स्पेसीस नेम यू सी द इनिशियल लेटर एटी कौन अच्छी पंथेरा दिस पी द जेनस नेम बिगिन्स विद इनिशियल कैपिटल लेटर And my species name Tigris also begins with initial small letter. That is, genus name written in capital initial and species name written in initial small letter. Rule number 3 is clear to everybody. Okay. जेते बड़े भी गुड़ scientific ना लेखो जो तारा जो genus name डा तेरा initial capital letter start करेगो and The species name begins with initial small letter. Is it clear? Okay. Next part. Rule 4. Fourth rule ta binomial nomenclature ra ame dekhi pariba. What is about rule 4? Rule 4. E jo genus name ho ba species name ho. Genus name और स्पेसीस नेम एटा केते लेंथ रो रहिबा दरकार सी जो अल्फाबेट थिवो जो लेटर थिवो से लेटर रो रेंज केते रहिबा दरकार फॉर जेनस नेम द लेटर मस्ट बी विद इन 3 टू 12 जेनस रो जो नाडा रहिला विद इन हाउ मच 3 टू 12 लेटर नॉट लेस देन 3 नॉट मोर देन 12 थ्री लेटर से कम हेनि कि 12 लेटर्स अधिका हेनी दैट इज द रूल सेम फॉर स्पेसीस नेम इट इज ऑल्सो विद इन 3 टू 12 लेटर दिस पार्ट इज क्लियर गोटे एग्जाम्पल ना आम जापर फॉर एग्जाम्पल राइस साइंटिफिक नेम ऑफ राइस इज व्हाट राइस रो साइंटिफिक नेम डा ओराइजा सटाइवा और आई जस्ट हटाइबा ओके एंड यू सी दिस इज माय जेनस नेम दिस इज माय स्पेसीस नेम इट इज बाइनोमियल इनिशियल लेटर ऑफ जेनस दैट इज कैपिटल ओ एंड इनिशियल लेटर ऑफ स्पेसीस दैट इज एस इज माय स्मॉल अल्फाबेट बट हियर द नंबर ऑफ लेटर आई हैव टू काउंट ओके फॉर जेनस दिस इज माय जेनस नेम एंड दिस इज माय स्पेसीस नेम द फर्स्ट कंपोनेंट इज जेनस And my second component is my species name. So you count please 1, 2, 3, 4 and 5. Genus name that is 5 letter. Species name you count please 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Having 6 alphabets. But the range is 3 to 12. The range is within 3 to 12. The range is within 3 to 12. This part is clear. 5 is in between 3 and 12, 6 is in between 3 and 12. This rule is valid.
ओके नेक्स्ट कॉन्सेप्ट नेक्स्ट रूल रूल नंबर 5 रूल 5 कौन कहउचंती रूल 5 रे व्हाइल राइटिंग द साइंटिफिक नेम जो जेनस नेम एंड स्पेसिस नेम मस्ट बी अंडरलाइन इफ इट इज हैंड रिटन यदि हाथ रे आमे लिखुचे इफ इट इज हैंड राइटिंग देन दिस टू वर्ड्स जेनस एंड स्पेसिस आर सेपरेटली अंडरलाइन बट इफ इट इज प्रिंटेड यू टाइप इन कंप्यूटर इफ इट इज प्रिंटेड देन देयर इज नो अंडरलाइन बट इट इज प्रिंटेड इन इटालिक्स ओके सो हमें से पॉइंट टाक नोट करवा साइंटिफिक नेम दैट इज प्रिंटेड इन इटालिक्स जेते बेले भी प्रिंट होउच दैट इज इन इटालिक्स रिमेंबर द लैंग्वेज ऑलवेज लैटिन बट इटालिक्स हम तो लिखिबा द अल्फाबेट इज इटालिक्स द लेटर इज इटालिक्स बट लैंग्वेज इज लैटिन ओके बट व्हेन इट इज हैंड रिटन द साइंटिफिक नेम्स व्हेन इट इज हैंड रिटन साइंटिफिक नेम इफ इट इज हैंड रिटन जदि से लांगुएज टाक आम हैंड राइटिंग रे लिखुचे हैंड रिटन करुचे गोटे सेपरेट रूल अच्छी से रूलटा कौन जेनस एंड स्पेसिस नेम्स आर अंडरलाइंड सेपरेटली ओके सो जेनस एंड स्पेसिस नेम अंडरलाइंड separately this role but example ame nahi pariba and here the example is potato okay I'll be giving a scientific name for potato potato ro scientific name ta kon solanum tuberosum tubero जम ओके नाउ दिस इज द जेनस नेम इज अंडरलाइंड सेपरेटली स्पेसिस नेम इज ऑल्सो अंडरलाइंड सेपरेटली ओके सो दिस इज द जेनस नेम सोलानम स्पेसिस नेम ट्यूबरजम इट इज हैंड रिटन आई एम राइटिंग इन दिस बोर्ड दैट इज व्हाई आई हैव टू अंडरलाइंड इट सेपरेटली This rule number 4 is clear. Okay. Next part. Rule 5. Fifth rule. Fifth rule kaun kahuchanti? Rule 5. Rule 5. So fifth rule ta kaun kahuchi ki jo scientist ta ye scientific name ta deithibe. से साइंटिस्ट नकर जो नाम द नेम ऑफ साइंटिस्ट इट मस्ट बी रिटन आफ्टर द स्पेसिस नेम इन एब्रीविएटेड फॉर्म एब्रीविएटेड फॉर्म मीन्स इन शॉर्ट फॉर्म एक्सप्लेन करिवा नेम ऑफ साइंटिस्ट रूल 5 नेम ऑफ साइंटिस्ट हु डिस्कवर्ड द स्पेसिस हो डिस्कवर्ड द स्पेसिस जो साइंटिस्टा स्पेसिस्टा को डिस्कवर करी थिवे इज रिटन आफ्टर स्पेसिस नेम इन एब्रीविएटेड फॉर्म abbreviated for this is clear example but example ame naba say for example lion okay the scientific name is panthera leo okay the lion the scientific name is panthera leo The first component is my genus and the second component is my species. Okay, I have to underline separately. I can underline koruchi.
दिस इज द जेनस नेम लियोटा कौन स्पेसिस नेम इज इट क्लियर इफ इट इज हैंड रिटन इज मस्ट बी अंडरलाइंड सेपरेटली द जेनस एंड स्पेसिस अंडरलाइंड सेपरेटली यू काउंट द नंबर 1 2 3 4 5 6 7 8 जेनस नेम 8 विद इन द रेंज स्पेसिस नेम 3 विद इन द रेंज सो एवरी रूल इज वैलिड नो आफ्टर द स्पेसिस नेम आई हैव टू राइट द नेम ऑफ साइंटिस्ट हु डिस्कवर्ड दिस एंड द साइंटिस्ट इज लिनियस सो लिनियस इज रिटन इन शॉर्ट एंड इट इज एल आई एन एन डॉट लिन ओके Genus name, species name, name of scientist in abbreviated form. Lin stands for Linnaeus. Okay. This Lin here stands for what? Linnaeus, Carolus, Linnaeus. This is clear. Next part, next rule. So rule number 6. Sixth rule ta kon kouchanti dekhiba. Sixth rule. मनेकर गोटे स्पेसीस को सैम स्पेसीस को वर्ल्ड दुटा डिफरेन्ट प्लेस रे दुईज साइंटिस्ट डिस्कवर कले एवं सी तांकू निज हिसाब से दुईटा ना देदेले से कौ नाटा को हमें एक्सेप्ट करिबा कौ नाटा को हमें रिजेक्ट करिबा दैट द रूल नंबर 6 इज स्पीकिंग अबाउट दिस सिक्स्थ रूल ओके छ नंबर रोल कौच कि जो नाटा आगे दिया है थी, द फर्स्ट नेम बाय द फर्स्ट साइंटिस्ट दैट इज एक्सेप्टेड इन द इंटरनेशनल कोर्स तो जो नेमटा फर्स्ट एक्सेप्ट है से वैलिड बाकी नेक्स्ट अदर ऑल नेम्स आर रिजेक्टेड ओके दिस इज कॉल्ड एज ऑर्डर ऑफ प्रायोरिटी ऑर्डर ऑफ प्रायोरिटी द फर्स्ट नेम is accepted and other au jeti ki pachare asibe other name these are rejected first name ta ko ame accept kariba second onwards all names are rejected is it clear so e sabu thila rules of binomial nomenclature next part ame jiba that is different taxonomic categories okay so come to taxonomic categories next part of the chapter that is your taxonomic categories is taxonomic categories mane kon categories or ranks or you can say the labels so when we classify a living organism we have to classify in different levels different steps फॉर एग्जांपल गोटे एग्जांपल आम नवा कि तुम्हें घरे बसिक मोबाइल गोटे अमेज़न रे ऑर्डर कल गोटे जिनसटा कि गोटे जिनस तुम्हें ऑर्डर कल फॉर एग्जांपल यू ऑर्डर ए मोबाइल्स तुम गोटे मोबाइल ऑर्डर कल तो सेटा तुम घरे डेलीवरी हे सी तुमको खोजी कौट पाइब से लोकटा सी जो डेलीवरी बॉयटा तुमको खोजी कौट पाइब ताको स्पेसिफिक करने तुम पाखे पहुँचापी तुम एड्रेस दरकार है तुम नाटा लिख ल your village name house number then landmark then your post office via your district your state your country to se kon khoji khoji kiri tamo pakare pahunchi jibo tamo ko specifically se pai jibo jodi seta tamaro house number pakare pahunchi jae and your name and more specific is your mobile number to taku dhire dhire different levels name split kar delu कंट्री को स्प्लिट कले स्टेट ताको स्प्लिट कले डिस्ट्रिक्ट ताको स्प्लिट कला ब्लॉक और पुलिस स्टेशन देन योर पोस्ट ऑफिस देन योर विलेज देन द लैंडमार्क द हाउस नंबर एंड यू सो ताको स्प्लिट करिया पड़ो स्पेसिफिक करिया पड़ो एट डिफरेंट लेवल्स डिफरेंट रैंक्स सो व्हाइल क्लासिफाइंग ए लिविंग ऑर्गेनिज्म तार भी डिफरेंट स्प्लिट्स अच्छे डिफरेंट स्टेप्स अच्छे डिफरेंट रैंक्स अच्छे दीज रैंक्स द और कैटेगरीज और लेवल्स used in taxonomic classification of an organism is called as taxonomic categories okay so these are ranks or labels
और स्टेप्स और कैटेगरीज, ठीक अच्छे डिफरेंट स्टेप्स लेवल्स रैंक्स टू व्हिच एन लिविंग ऑर्गेनिज्म इज क्लासिफाइड. ओके, टू व्हिच ए लिविंग ऑर्गेनिज्म इज क्लासिफाइड. गोटे लिविंग ऑर्गेनिज्म को हमें क्लासिफाई करिबा, ठीक अच्छे. सो कौन कौन डिफरेंट लेवल्स अच्छे, रैंक्स अच्छे, स्टेप्स अच्छे, हमें नोट करिबा. देर आर सेवेन ऑब्लिगेट कैटेगरीज आर देयर. ऑब्लिगेट मीन्स कंपलसरी. सो देर आर हाउ मेनी, सेवेन ऑब्लिगेट कैटेगरीज और रैंक्स आर देयर और लेवल्स आर देयर और स्टेप्स आर देयर. कौन कौन कैटेगरीज हमें नोट करिबा एठी, किंगडम, देन फाइलम, क्लास, ऑर्डर, फैमिली, देन जेनस, देन स्पेसिस. सो हाउ मेनी, 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7. सेवेन ऑब्लिगेट कैटेगरीज आर देयर. तो आपको मन रखा गोटे ट्रिक अच्छे, गोटे नामोनिक अच्छे बाय यूजिंग द फर्स्ट लेटर. सो सबुति जदि हमें फर्स्ट लेटर नवा, फॉर एग्जांपल किंगडम रु के नेले, फाइलम रु फी, क्लास रु सी, ऑर्डर रु ओ आसला, फैमिली रु एफ, जेनस जी एंड स्पेसिस एस. ताकू नहीं करें गोटे टेक्निक बनैबा, गोटे ट्रिक बनैबा, कौन है पर. ओके, सो कौन से ट्रिकटा हम, कीप पॉट क्लीन अदरवाइज फैमिली गॉट सिक. दीज आर माय नेमोनिक्स और ट्रिक्स. यू सी, सो स्टार्टिंग लेटर टाक नियो, कीप पॉट क्लीन अदरवाइज फैमिली गॉट सिक. तुम्हारे जितनी पार्ट्स अच्छे, यूटेनसिल्स अच्छे, ताको क्लीन रख, अदरवाइज तुम्हारा फैमिली सिक हो जाए, रोगर आक्रांत हो जाए. ओके, सो के स्टैंड्स फॉर माय किंगडम, पी स्टैंड्स फॉर माय फाइलम, क्लास, ऑर्डर, फैमिली, जीनस एंड स्पेसिस. रिमेंबर दिस नामनिक. ओके, विल गेट द आंसर, गेट द सीरीज और लेवल्स. दिस इज क्लियर. नेक्स्ट पार्ट वी हैव टू गो इन डिटेल्स अबाउट ईच लेवल्स. Now see, mnemonics टाक मुझे गोटे साइड्रे नोट करुच्चे, keep pot clean otherwise family got sick. These are my different ranks or levels. Okay, तो इट जुदे हमें kingdom रू species आड़ को जीवा, from kingdom towards species. So what will happen? Kingdom is the larger unit of classification, it is the biggest unit of classification. You can compare with your country. Country ta kon sobutar bada asi bala address bhitare, specific ta kon your house number, that is more specific. The delivery boy will found at your home. Jodi mu gude address kichi lakhibin, tama na ta lakhi debi, India lakhi debi, se koudi khuji tumu ko paibo, tama order ta deliver karibo. It is not possible by this delivery boy. तो से कौन हुए, आमको स्प्लिट करवाक पड़े डिफरेंट लेवल्स रे, डिफरेंट रैंक्स रे. सो सी खोजी खोजी करी तुम घर पाखे जाए पहुँचव, एट योर हाउस नंबर. ओके, सो फ्रॉम किंगडम टू स्पेसिस इफ आई विल मूव, देन द स्पेसिफिसिटी अमंग द ऑर्गेनिज्म विल इंक्रीज, द ऑर्गेनिज्म विल बिकम मोर एंड मोर स्पेसिफिक. ओके, सो फ्रॉम किंगडम टू स्पेसिस, स्पेसिफिसिटी that will increase, specificity increases, the organism will become more and more specific. Okay,
and the number of individual will decrease from kingdom to species, the number of organism will decrease. But in other hand, if I'll move from species to kingdom, what will happen? Which kind of change you will get? Species ru jodi ame kingdom aduku asiba tale kon ta increase hobo koilo. From species to kingdom, number of organisms, number of organisms will increase. गोटे स्पेसीस भितर जितिक अर्गानिजिम रहिबे गोटे जेनस रे ताट अधिक रहिबे गोटे जेनस रे जितिक रहिबे ताट अधिक फैमिली रे रहिबे ताट अधिक ऑर्डर ताट अधिक क्लास ताट अधिक फाइलम एंड किंगडम इट इज द मैक्सिमम नंबर. सो किंगडम इज द हाईएस्ट यूनिट ऑफ टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज एंड स्पेसीस इज द लोएस्ट यूनिट ऑफ टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज. तो आम कौन करवा फ्रॉम स्पेसीस ऑनवर्ड्स विल डिस्कस. सो फर्स्ट कैटेगरीज आम नवा दैट इज योर स्पेसीस. Species means what? It is the lowest unit. Lowest unit of taxonomy. Smallest unit of taxonomical classification system. So species tala sobutharu lowest unit. It is more specific. ता भितर केवल गोटे ऑर्गेनिज्म थिबो सेम टाइप रो ऑर्गेनिज्म थिबो. स्पेसीस टा कोन व्हेन आई ट्राई टू डिफाइन स्पेसीस जते बेले म गोटे स्पेसीस को डिफाइन करिया पई ट्राई करिवि तले हाउ कैन आई डिफाइन. सो आई कैन डिफाइन इन दिस वे. स्पेसीस इज ए ग्रुप ऑफ मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर इंडिविजुअल्स. ठीक अछि. स्पेसीस डेफिनेशन कोन हबो? ग्रुप ऑफ मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर इंडिविजुअल्स दे कैन फ्रीली इंटरब्रीड among themselves in nature and produce fertile offspring तो ये जी आम गोटे एग्जाम्पल नवा कि ग्रुप ऑफ मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर इंडिविजुअल्स माने कौन. यू ऑल नो मॉर्फोलॉजी मीन्स एक्सटर्नल अपीयरेंस. एक्सटर्नली से ग्रुप रो जितिक एनिमल्स थिबे बा प्लांट्स थिबे से माने अलाइक है थिबे दे लुक सिमिलर. फॉर एग्जाम्पल टाइगर ग्रुप ऑफ टाइगर्स अछन्ति बहुत सारे टाइगर अछन्ति ऑल द टाइगर्स विल लुक सिमिलर टू इच अदर मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर. से जगह मन कर गोटे टाइगर थिबो गोटे डग थिबो गोटे ऑल्फ थिबो गोटे कैट थिबो गोटे फिश थिबो. सो यू कैन नॉट से देम एज ए स्पेसीस. स्पेसीस रे जितिकी भी इंडिविजुअल्स रहिबे ऑल आर इन सिमिलर एक्सटर्नल अपीयरेंस. इज इट क्लियर? सेकंड पॉइंट कौन कहू दे कैन फ्रीली इंटरब्रीड अमंग देमसेल्व्स इन नेचर. तो सी जो ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स थे भितर किसी मेल इंडिविजुअल किसी फीमेल इंडिविजुअल्स थे भितर इंटरब्रीड हो पार्थ्य सेक्सुअल रिलेशनशिप रही पार्थ मैटिंग इज पॉसिबल इन नेचर. दे कैन इंटरब्रीड दे कैन मैट अमंग देमसेल्व्स फ्रीली इन नेचर सो दैट दे विल रिप्रोड्यूस. तो से जो ऑफस्प्रिंग टाको रिप्रोडक्शन करेंगे दिस ऑफस्प्रिंग्स मस्ट बी फर्टाइल. से ऑफस्प्रिंग टा रिप्रोड्यूस करिवार कैपेसिटी ता पाखे रहिबा दरकार. यदि से ऑफस्प्रिंग टा फर्टाइल जगह स्टेराइल है वी कैन नॉट से दैट ग्रुप एज ए स्पेसीस. इज इट क्लियर? नेक्स्ट पार्ट एग्जांपल नवा आम स्पेसीस रो कौन एग्जांपल ही पारिबो. फॉर एग्जांपल टाइगर स्पेसीस इज टाइग्रिस. लायन स्पेसीस इज लियो.
लियोपार्ड स्पेसिस इज पार्डस. ओके, मोर स्पेसिफिक स्पेसिस आर मोर स्पेसिफिक ए पर्टिकुलर इंडिविजुअल. इज इट क्लियर? नाउ नेक्स्ट हायर रैंक आई विल मूव, दैट इज योर जेनस. नेक्स्ट पार्ट इज द जेनस. नेक्स्ट लेवल दैट इज द जेनस. हाउस नंबर थी कौन स्पेसिस हाउस को लेकर गोटे भिलेज हो. नेक्स्ट हायर लेवल्स सो गोटे भिलेज भितर पाखापाखि किसी हाउस को इनक्लूड करवा मन कर गोटे हाउस बालेश्वर थी गोटे हाउस भुवनेश्वर थी ताकू नहीं आम भिलेज बन पार. इट्स नॉट पॉसिबल. सो जेनस कौन करवा विल पुट दूज स्पेसिस हैविंग सम कॉमन कैरेक्टर्स. तो जो जो स्पेसिस गुड़ाक क्लोजली रिलेटेड थे दे आर हैविंग सम कॉमन कैरेक्टर्स इन बिटवीन देम ताकू आम गोटे कॉमन जेनस भितर पुट करवा. ओके, सो जेनस कंटेन्स टू और मोर क्लोजली रिलेटेड स्पेसिस. जो स्पेसिस माने क्लोजली रिलेटेड थे दैट मीन्स दे शेयर कॉमन कैरेक्टर. जो स्पेसिस मानकर किसी कैरेक्टर कॉमन थी से स्पेसिस को आम कह रिलेटेड स्पेसिस. कॉमन कैरेक्टर आसीगला माने दिस स्पेसिस आर रिलेटेड विथ ईच अदर. सो ताकू आम गोटे जेनस रिपोर्ट करवा. बुझे गोटे एग्जाम्पल ना बेटर बुझीपार तुम. आई विल गिव यू वन एग्जाम्पल. फॉर एग्जाम्पल टाइग्रिस टाइगर स्पेसिस, लियो लायन स्पेसिस, पार्डस लियोपार्ड स्पेसिस. यू कैन राइट टाइगर लायन लियोपार्ड. सो ये तीन टा स्पेसिस आर क्लोजली रिलेटेड. ओके, एक्सटर्नली दे लुक सिमिलर, दे हैव सम कॉमन कैरेक्टर्स. तो से कौन करवा विल पुट दिस थ्री स्पेसिस इन ए कॉमन जेनस. एंड हु कैन से द जेनस नेम हियर? द जेनस नेम इज पंथेरा जेनस. द जेनस इज पंथेरा. सो पंथेरा जेनस भितर कौ कौ स्पेसिस रहिब? टाइग्रिस लियो एंड लियोपार्ड. आ गोटे जदि मु जेनस नेबी से जेनस भितर किछि स्पेसिस नोट करी सपोज कानिस. सो पंथेरा जेनस दैट इज डिफरेंट फ्रॉम जेनस कानिस. सो कानिस भितर कौ कौ टाइप ऑर्गेनिजम्स रहिबे आमे नोट करिबा. कानिस इट कंटेनिंग डॉग ओल एंड जैकल. यू कैन रीड द एग्जांपल डॉग वॉल्फ एंड जैकल स्पेसिस. जैकल ओके डॉग वॉल्फ एंड जैकल दे आर सिमिलर क्लोजली रिलेटेड. दे हैव सम कॉमन कैरेक्टर्स इन बिटवीन देम. दैट इज वाई डॉग स्पेसिस वॉल्फ स्पेसिस जैकल स्पेसिस बिलोंग्स टू ए कॉमन जेनस दैट इज कानिस. एंड यू ऑल नो द डॉग इज कॉल्ड इज कानिस फेमिलारिस. ओके फेमिलारिस मीन्स डॉग्स मैंने अभी कौन फैमिली रे गोटे गोटे मेंबर हो गले. दैट इज व्हाई कानिस फेमिलारिस. ओके सो नेक्स्ट पार्ट नेक्स्ट हायर रैंक आफ्टर जेनस यू जस्ट पुट द नेमोनिक्स. नेमोनिक्स टा कौन थिला? कीप पॉट क्लीन अदरवाइज फैमिली गॉट सिक. कीप पॉट क्लीन अदरवाइज फैमिली गॉट सिक. कीप पॉट क्लीन अदरवाइज फैमिली गॉट सिक. स्पेसिस कंप्लीटेड जेनस कंप्लीटेड देन फैमिली. नेक्स्ट पार्ट नेक्स्ट हायर रैंक दैट इज योर फैमिली. सो व्हाट इज ए फैमिली? फैमिली माने गोटे परिवार हो गला.
सो फैमिली रे कौन रहिबो फैमिली कंटेनिंग टू आर मोर रिलेटेड जेनस जेनस टा को प्लुराल फॉर्म रे कहिले सेटा जेनेरा कहा जाए सो फैमिली इट कंटेन्स टू आर मोर क्लोजली रिलेटेड जेनस और जेनेरा जेनेरा इज द प्लुराल टर्म सो को जेनस को आम गोटे कमन फैमिली रे पुट करी पारिबा द जेनेरा दैट शेयर कमन कैरेक्टर्स जो जेनस भितर किसी कैरेक्टर कमन थिबो तांको आम गोटे कमन फैमिली रे पुट करिबा ओके टू आर मोर जेनेरा हैविंग सम कमन कैरेक्टर्स दे आर क्लोजली रिलेटेड टू इच अदर विल पुट द मीन ए फैमिली सो फैमिलीटा कौन जेनेस हायर रैंक किसी विलेज को लेकिन आम गोटे ब्लक पुट कर गोटे पोस्ट ऑफिस रे पुट कर पारिबा एग्जांपल नबा आम एग्जांपल्स रे आम देखा कि एग्जांपल्स रे फैमिली रे आम कौन नबा कि बहुत सारा जेनेस ताबित एड करवा किसी जेनेस को लेकिन गोटे फैमिली हे कौ कौ जेनेस को नबा दोज जेनेस दैट आर क्लोजली रिलेटेड दे हाव सम कमन कैरेक्टर्स फॉर एग्जांपल जेनस मु नेली पांथेरा पांथेरा जेनस रे कौन कौन आसीबो तीनटा स्पेसीस आसीबो टाइग्रिस देन पांथेरा लियो एंड पांथेरा पार्डस टाइग्रिस टा कौन है टाइगर स्पेसीस लियो लायन स्पेसीस पार्डस टा हे जीवो लियोपार्ड स्पेसीस सो ये जो तीन टा स्पेसीस को लेकर आम गोटे जेनस बनैल दैट इज पांथेरा पांथेरा सहित आउ कौ जेनस रिलेटेड अच्छे से दिजन को गोटे फैमिली रिपोर्ट करवा सपोज फैलिस फैलिस गोटे जेनस ता अंडर दुटा स्पेसीस अच्छी फैलिस काटस एंड फैलिस डोमेस्टिकस तो ये है तुम काटसटा है पेट कैट डोमेस्टिकस इज द फार्म कैट से दुटा जाक कैट सो एबे आमे देखिबा कि फेलिस जेनस आउ पांथेरा जेनस दीज आर कमन कैरेक्टर्स एंड दिस टू जेनस आर क्लोजली रिलेटेड ओके तो सेथिपई ताको आमे गोटे कमन फैमिली रिपोर्ट करिबा आउ फैमिलीटा कोन हे जीवो दिस फैमिली इज कॉल्ड एज फेलिडे फैमिलीटा हे गला कोन फैलिडे फैमिली ओके फैलिडे इज ए फैमिली तो जो जेनस थिला जेनस रो हायर रैंक टाला फैमिली ए फैमिली कंटेनिंग टू और मोर रिलेटेड जेनस नाउ माय फैमिली फैलिडे दैट कंटेनिंग पांथेरा जेनस एज वेल एज फैलिश जेनस पांथेरा कंटेनिंग थ्री स्पेसीज टाइग्रिस लियो एंड लियोपार्ड and felis genus containing catus and domesticus these two species so this family felidae is different from the family canidae okay this felidae family that is different from family avuta family mod lekhibi this is your canidae family okay canidae family re kon kon asibo this is the family for canidae ता अंडर रे कौन कौन आसो देखा दट जेनस इज कॉल्ड एज कानिस या भितर आसीगला कानिस ओरियस कानिस ल्यूपस एंड दिस टू जेनस कानिस ओरियस कानिस ल्यूपस ल्यूपस इज द फॉक्स ओरियस इज द जैकल एंड कानिस फेमिलारिस This is your dog. So ये जो तीन टा dog, fox and jackal, that is your families, Canis familiaris. I am sorry, this is Canis familiaris dog. Canis lupus fox and Canis aureus is my jackal. Okay. So मानकर family टा कौन है जी वो? This family is Canida family. And this canidae and felidae, these are different. Okay, these are two families.
कानिडे फैमिली एग्जांपल्स हमें देखि पारले एंड फेलिडे फैमिली एग्जांपल्स हमें देखि पारले सो फैमिली तले कोन इट इज द हायर रैंक टू दैट ऑफ जेनस सम जेनस टू और मोर जेनस दैट आर हैविंग कॉमन कैरेक्टर्स आर पुट अंडर ए फैमिली तबे हमें देखिबा कि किसी कॉमन फैमिलीज को लेकर नेक्स्ट हायर रैंक बनेबा दैट इज ऑर्डर सो इन माय नेक्स्ट क्लास वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट ऑर्डर द नेक्स्ट हायर रैंक above family. Okay, thank you so much.